भाई पहले तुम ये देखो। भाई मैं भी किसी से टाइम पास कर सकता हूँ मेरे भाई। नहीं, झूठ बोल रहा है। टाइम ही नहीं है। तुम भी कुछ इस तरह का रिएक्शन वीडियो बना सकते हो। उसके साथ ही कुछ इस तरह का फनी फेस भी बना सकते हो मेरे भाई। मैं आपको बताऊंगा कि तुम अपने वीडियो में कैसे साउंड इफेक्ट लगा सकते हो। उसके साथ ही अपने फेस को फनी फेस कैसे कर सकते हो मेरे भाई। एक ही वीडियो में आपको बताऊंगा मेरे भाई। तो वीडियो को फुल वॉच करना मेरे भाई। स्किप कर करके मत देखना मेरे भाई। तो वीडियो को ज्यादा लंबा ना करते हुए मेरे भाई चलते हैं मोबाइल के होम स्क्रीन में। तो मेरे भाई आपको सबसे पहले अपने कैपकट को कोई भी वीपीएन से कनेक्ट करके उसको ओपन कर लेना है मेरे भाई। उसके बाद मेरे भाई आपको प्लस आइकन पे क्लिक कर लेना है मेरे भाई। उसके बाद मेरा एक नॉर्मल वीडियो में सिलेक्ट कर लेता हूँ मेरे भाई। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरे वीडियो में मीम्स लगा है कि नहीं मेरे भाई, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे मीम्स डाउनलोड कर सकते हो मेरे भाई। उसके साथ ही आपको मैं बताऊंगा कि अपने फेस को फनी फेस कैसे बना सकते हो मेरे भाई। उसके बाद शॉक्ड वाला साउंड भी कैसे डाउनलोड कर सकते हो मेरे भाई। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले कैपकट का वाटरमार्क को हटा लेना है मेरे भाई वीडियो के पीछे से। तो डिलीट कर लेना है मेरे भाई। उसके बाद मेरे भाई मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ मेरे भाई। भाई भाई मैं मैं भी भी किसी किसी से से टाइम टाइम पास पास कर कर सकता सकता हूँ हूँ मेरे मेरे भाई, भाई, मगर मगर क्या क्या करूँ, करूँ। मेरे मेरे पास पास तो तो टाइम टाइम ही ही नहीं नहीं है। है। तो तुम देख सकते हो मेरे भाई मेरे वीडियो में कहीं पर भी मीम नहीं लगा है मेरे भाई। तो इसको मैं लगाने के लिए बताता हूँ मेरे भाई। तो यहाँ पर अपने वीडियो को प्ले करके देख के आपको जहाँ पर मीम लगाना है उसको देख लेना है मेरे भाई। यहाँ पर प्ले करके कहाँ पर मीम लगाना है मेरे भाई। तो यहाँ पर मैं देख लेता हूँ मेरे भाई अपने वीडियो को। तो मेरे भाई यहाँ पर लगेगा। तो यहाँ पर मीम डाउनलोड करने के लिए मेरे भाई आपको सबसे पहले कैपकट से बैक हो जाना है मेरे भाई। उसके बाद मेरे भाई आपको यूट्यूब ओपन कर लेना है मेरे भाई। यूट्यूब ओपन कर लेने के बाद मेरे भाई यहाँ पर आपको शॉक्ड साउंड सर्च कर लेना है मेरे भाई। सर्च पे क्लिक करके उसके बाद मेरे भाई यहाँ पर आपको थोड़ा सेकेंड रुकना है मेरे भाई, क्योंकि मेरा इंटरनेट थोड़ा सा स्लो चल रहा है मेरे भाई। तो यहाँ पर थोड़ा सेकेंड रुकना है मेरे भाई। उसके बाद मेरे भाई तुम देख सकते हो मेरे भाई यहाँ पर मेरा बहुत सारा सॉफ्ट साउंड आ गया है मेरे भाई। आप यहाँ से सॉन्ग मत डाउनलोड करना मेरे भाई, यहाँ से आप वीडियो डाउनलोड करना, क्योंकि मैं आपको कैपकट में वीडियो को ही कैसे लगाते हैं उसको ही बताऊंगा मेरे भाई। तो यहाँ पर आपको सॉफ्ट साउंड को वीडियो में डाउनलोड करके मेरे भाई आपको गैलरी में सेव कर लेना है मेरे भाई। उसके बाद फिर से आपको सर्च पे क्लिक करके मेरे भाई यहाँ पर आपको मीम्स वीडियो सर्च कर लेना है मेरे भाई। तो यहाँ पर मीम्स वीडियो सर्च कर लेने के बाद मेरे भाई यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है मेरे भाई। यहाँ पर से कोई भी मीम्स आप डाउनलोड कर सकते हो मेरे भाई, क्योंकि ये छोटा क्लिप है मेरे भाई, इसीलिए कॉपीराइट आने में थोड़ा सा मुश्किल होगा मेरे भाई। तो इसको आप डाउनलोड कर लेना है मेरे भाई। उसके बाद आपको फिर से कैपकट को ओपन कर लेना है मेरे भाई। उसके बाद मेरे भाई यहाँ पर आपको नीचे ओवरले का ऑप्शन दिखाई देता है मेरे भाई, इस पे आपको क्लिक कर लेना है मेरे भाई। उसके बाद ऐड ओवरले पे उसके बाद मेरे भाई आपको सबसे पहले आपने जो मीम डाउनलोड किया है उसको सिलेक्ट कर लेना है मेरे भाई। उसके बाद मेरे भाई इसको मीम्स को पूरा फुल कर लेना है मेरे भाई, कुछ इस तरह का। उसके बाद मेरे भाई आपको कुछ इस तरह का लगा लेना है मेरे भाई। अगर आप छोटा मीम लगाना चाहते तो इसको छोटा कर लेना है मेरे भाई। उसके बाद अपने वीडियो का पे क्लिक करके इसका साउंड को आवाज को कुछ इस तरह का वीडियो को कट करके इसका वीडियो का आवाज को पूरा जीरो कर लेना है मेरे भाई। तो मैं कर लेता हूँ मेरे भाई, इसका आवाज को पूरा जीरो कर लेता हूँ मेरे भाई। बीच वाला का को काटा हूँ उसको। उसके बाद मेरे भाई मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ मेरे भाई भाई मैं मैं भी भी किसी किसी से से टाइम टाइम पास पास कर कर सकता सकता हूँ हूँ मेरे मेरे भाई। भाई। नहीं, झूठ बोल रहा है। तो मेरे भाई यहाँ पर मेरा म्यूजिक सॉफ्ट वाला लगेगा मेरे भाई, क्योंकि मैं रिएक्शन सॉफ्ट वाला कर रहा हूँ मेरे भाई। तो यहाँ पर लगाने के लिए मेरे भाई ऐड ओवरले पे क्लिक कर लेना है मेरे भाई। उसके बाद मेरा सॉफ्ट वाला वीडियो को ऐड कर लेना है मेरे भाई।
उसके बाद कुछ इस तरह का कर लेने के बाद इसको नीचे खींच लेना है मेरे भाई। उसके बाद पहले से प्ले करके दिखा देता हूँ मेरे भाई। टाइम पास कर सकता हूँ मेरे भाई। झूठ बोल रहा है। तुम भी कुछ इस तरह का। उसके बाद मैं आपको बताने वाला हूँ मेरे भाई कि तुम फनी फेस कैसे लगा सकते हो मेरे भाई। तो वीडियो पे क्लिक करके यहाँ पर इफेक्ट वाले पे नीचे क्लिक कर लेना है मेरे भाई। उसके बाद वीडियो इफेक्ट पे क्लिक कर लेने के बाद मेरे भाई यहाँ पर आपको साइड स्क्रॉल डाउन करते आ जाना है मेरे भाई। यहाँ पर फनी फेस लिखा हुआ रहेगा मेरे भाई, तो इस पर आप क्लिक करके कोई भी फनी फेस यूज कर सकते हो मेरे भाई। कुछ इस तरह का क्लिक करके अगर वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लग रहा है ना मेरा भाई, तो प्लीज़ भाई लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। तो ऐसा कुछ करके आप कोई भी मैं भी क्लिक करके आप फनी फेस लगा सकते हो मेरे भाई। तो कुछ इस तरह का आपका हो जाएगा। प्ले करके दिखाता हूँ मेरे भाई आप। भाई मैं भी किसी से टाइम पास कर सकता हूँ मेरे भाई। झूठ बोल रहा है। तुम भी कुछ इस तरह का रिएक्शन वीडियो बना सकते हो। तो वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं मेरे भाई। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद जय भारत मेरे भाई।